फ्रेंड्स, वेलकम टू अबीज रिव्यूज। इस वीडियो में जो हेल्थसेंस का काफ़ी पॉपुलर स्टीमर का रिव्यू में करने वाला हूँ। एक क्लोज करने के लिए एक छोटा सा लिड दिया है, मैं ऑलरेडी ऑन करके रखे हैं तो आप लोगों को देखने में अच्छा लगेगा। और पीछे जो वाटर स्टोरेज है कुछ 100 ml आप देख सकते हैं वाटर इसमें। ये फिल करने के बाद आराम से आप इसे रख सकते हैं। और होल्ड करने के लिए काफ़ी एक अच्छा हैंडल भी दिया है और डिज़ाइन और काफ़ी हाई क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ किया है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा। और यहाँ पे जो स्टीम का एरिया है ना, वहाँ पे आप थोड़ा सा पैड भी दिया है उस लोगों ने, वो पैड रख के आप उसमें एरोमेटिक ऑयल भी डाल के आप उसको आराम से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा वाला फ्लेवर आपको चाहिए तो अब देखो ऑन और ऑफ के लिए बटन है। जैसे ऑन करते हैं तो ये एक्शन शुरू होता है। काफ़ी हाई अमाउंट का स्टीम आ रहा है, काफ़ी मस्त प्रोडक्ट मुझे लगा, तो मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। सब लोगों के लिए यूज़ आ सकते हैं जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट, एकदम मस्त प्रोडक्ट है। अगर आपको इसको खरीदने है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स देख लीजिए, और इसका पूरा बड़ा वीडियो मैंने दिखाया है, पूरा कैसे यूज़ करना है वो भी मैं लिंक में शेयर करता हूँ, आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स अ लॉट, बाय बाय।